ओ कोई खांसी की सी दवाई बताओ जिससे खांसी जड़ तक खत्म हो जाए। होम्योपैथी में भाई दो ऐसी दवाई हैं जिसको लेने से खांसी अगर आपको 20 साल पुरानी भी है उसको जड़ से खत्म कर देती है। उसमें पहली दवाई है जस्टेसिया का क्यू, और दूसरी दवाई आती है कफेट टेबलेट। अगर आप इसको लगातार लेंगे तो 2 से 3 महीने में आपको अगर 20 साल पुरानी खांसी है वो भी खत्म हो जाती है। अगर आपको 1 हफ्ते से 5-7 दिन से खांसी है तो 2 या 3 दिन में वो खांसी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। अगर आप इस चीज से परेशान है तो इन दवाइयों को लो।